लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मानसून इन 3 दिनों में होगी इन राज्यों में भारी बारिश। जानिए आपके राज्य में कब होगी बारिश। मौसम विभाग के अनुसार कई दिनों से कमजोर पड़ा मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो गया है। अब यह तेजी से उत्तरी भारत के राज्यों की तरफ बढ़ने लगा है। अगले 3 दिनों में कई राज्यों में जमकर भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा कुछ क्षेत्रों में धूल भरी आंधी और ओले भी पड़ सकते हैं। मंगलवार मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार को कोंकण, गोवा, गुजरात के कुछ क्षेत्रों में, असम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा, ओडिशा तथा पश्चिम बंगाल में भारी से भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, सौराष्ट्र, पूर्वी राजस्थान, झारखंड और बिहार में भी भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं पश्चिमी यूपी में मंगलवार को तेज धूल भरी आंधी चलने की संभावना भी बनी हुई है। बुधवार को कोंकण, गोवा, कर्नाटक के तटीय क्षेत्र, पश्चिम बंगाल के कुछ क्षेत्रों और सिक्किम में बहुत ज्यादा भारी बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने व्यक्त की है। इसके अलावा केरल, पश्चिम कर्नाटक, आंध्र प्रदेश का उत्तरी तटीय क्षेत्र, गुजरात, मराठवाड़ा, छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, पूर्वी यूपी, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा, पूर्वी राजस्थान, अंडमान व निकोबार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा तथा झारखंड में बुधवार को भारी बारिश हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश व उत्तर प्रदेश में ओले पड़ने की संभावना है। गुरुवार को कोंकण, गोवा, कर्नाटक के तटीय क्षेत्र, पश्चिम बंगाल के पहाड़ी क्षेत्र एवं हरियाणा, चंडीगढ़ तथा दिल्ली में भारी से भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, राजस्थान, अंडमान व निकोबार, केरल, कर्नाटक का पश्चिमी क्षेत्र, मराठवाड़ा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, ओडिशा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश का तटीय क्षेत्र में भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा उत्तराखंड के कुछ क्षेत्रों में तेज आंधी तूफान के साथ ओले पड़ने की संभावना है।